ये बंदर धोखे से इस तोता की पीठ में भाला घुसा देता है, जिस कारण तोता चिल्लाते हुए बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है। और ये बंदर बहुत निर्दयी थे और तोता के बच्चों को उठाकर वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन मिट्ठू तोता हार नहीं मानता और दर्द में करहाते हुए लड़खड़ाते कदमों से एक डॉगी के पास जाकर गिर जाता है। इधर वही बंदर तोता के दोनों बच्चों को सांप के आगे रख देते हैं और सांप पल भर का समय भी नहीं लगाता और उन्हें खा जाता है। उसके बदले में सांप खुश होकर बंदरों को बहुत सारे केला तोड़ कर देता है। अब ये सभी बंदर मिलकर खुशी से केला खाने लगते हैं। अब ये तोता उस डॉगी को सारी घटना बता देता है। उसके बाद अपने प्राण छोड़ देता है। डॉगी यह सुनकर बहुत गुस्से में भर जाता है और उस तोता को मिट्टी के अंदर दफना देता है। इधर ये सभी बंदर केला खाने के बाद पेड़ की छाया में आराम से सो जाते हैं। अब यह डॉगी अपने मित्र का बदला लेने के लिए तेजी से दौड़ कर आता है और जल्दी से गुस्से में उस सांप के 2 टुकड़े कर देता है। फिर पास में सो रहे बंदरों पर हमला करता है और उन्हें दौड़ा दौड़ा कर भगाता है और अंत में मगरमच्छ से भरे हुए तालाब में उन्हें धकेल देता है, जिस कारण बंदर मगरमच्छों का भोजन बन जाते हैं। यह तोता अब रोता है क्योंकि आपने डॉगी के लिए कमेंट लाइक नहीं किया।